हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Redmi Note 8 Pro जो कि दोस्तों Xiaomi का अपकमिंग स्मार्टफोन है। और जैसा कि आपको पता है दोस्तों, यहाँ पर Xiaomi Redmi Note 7 Pro स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा गजब का धमाल मचा रहा है इंडिया में। और यहाँ पर दोस्तों Redmi Note 8 Pro दोस्तों काफ़ी ज़्यादा कमाल का स्मार्टफोन होने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे Redmi Note 8 Pro दोस्तों कैसे स्मार्टफोन निकल कर आता है, क्या होगा दोस्तों इसमें कमाल, सारी चीज़ दोस्तों आपको बताने वाले हैं। तो बिना किसी तरीके दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं Redmi Note 8 Pro को दोस्तों बैक डिज़ाइन के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों आपको मिल जाएगा इसमें गिलास बिल्ड वाला डिज़ाइन, जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल की बात है। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको गोरिल्ला ग्लास 6 की प्रोटेक्शन आपको देखने को मिलेगी, जिससे दोस्तों कहीं ना कहीं दोस्तों इसकी जो ड्यूरेबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं Redmi Note 8 Pro के स्क्रीन के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों आपको मिल जाएगा इसमें 6.4 इंचेस का फुल एचडी प्लस वाला सुपर एमोलेड डिस्प्ले। जी हाँ गाइस, यहाँ पर आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगा, जो कि मतलब काफ़ी ज़्यादा कमाल की बात हो जाएगी। और यहाँ पर जो स्क्रीन क्वालिटी एकदम कमाल की निकल कर आने वाली है। अब यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं इसके प्रोसेसर के बारे में। तो यहाँ पर गाइस आपको बता दें, यहाँ पर जो स्नैपड्रैगन का भी एक नया प्रोसेसर लॉन्च हुआ है, जो कि यहाँ पर स्नैपड्रैगन का 712 वाला प्रोसेसर। तो यहाँ पर दोस्तों आपको स्नैपड्रैगन का 712 वाला प्रोसेसर आपको देखने के लिए मिलेगा Redmi Note 8 Pro स्मार्टफोन में। और कहीं ना कहीं गाइस जब स्नैपड्रैगन का 712 वाला जो प्रोसेसर है, यहाँ पर दोस्तों स्नैपड्रैगन का 675 वाले प्रोसेसर से भी काफ़ी ज़्यादा गजब का है। और यहाँ पर दोस्तों जो आपको परफॉर्मेंस देखने की मिलेगी वो काफ़ी ज़्यादा गजब की आपको परफॉर्मेंस आपको देखने के लिए मिल जाएगी। अब यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं Redmi Note 8 Pro के कैमरा के बारे में। तो गाइस यहाँ पर आपको बता दें Redmi Note 8 Pro में आपको ट्रिपल रियर कैमरा का सेटअप आपको देखने के लिए मिलेगा, जो कि गाइस होगा यहाँ पर 48+5 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल का आपको कैमरा देखने के लिए मिल जाएंगे, जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल की बात होगी। और यहाँ पर गाइस आपको बता दें, यहाँ पर जो 48 मेगापिक्सल का कैमरा होगा वो यहाँ पर दोस्तों सोनी का IMX वाला सेंसर आपको देखने के लिए मिलेगा। तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पर जो कैमरा क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी। तो यहाँ पर जो पिक्चर क्वालिटी है दोस्तों कैमरा की काफ़ी ज़्यादा गजब की आपको देखने को मिल जाएगी Redmi Note 8 Pro स्मार्टफोन में। अब यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं Redmi Note 8 Pro के फ्रंट कैमरा यानी दोस्तों सेल्फी के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों आपको 32 मेगापिक्सल की आपको सेल्फी आपको देखने के लिए मिलेगी, या फिर दोस्तों हो सकता है यहाँ पर 25 मेगापिक्सल की आपको सेल्फी देखने के लिए मिल जाए Redmi Note 8 Pro में। अभी यहाँ पर दोस्तों कोई कंफर्मेशन नहीं है इसके फ्रंट कैमरे के बारे में, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो कैमरा होगा काफ़ी ज़्यादा गजब का आपको निकल कर मिलने वाला है Redmi Note 8 Pro स्मार्टफोन में। और यहाँ पर दोस्तों आपको गोरिल्ला ग्लास 6 की प्रोटेक्शन दोस्तों आपको फ्रंट और बैक दोनों ही भी देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल की बात होने वाली है। अब यहाँ पर गाइस बात करते हैं इसके बैटरी के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों आपको Redmi Note 7 Pro स्मार्टफोन में जैसे आपको मिल रही है 4000 mAh की बैटरी, कुछ उसी तरह गाइस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी Redmi Note 8 Pro में भी। यहाँ पर आपको 4000 mAh की बैटरी आपको देखने को मिलेगी Redmi Note 8 Pro स्मार्टफोन में। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों इस बार अच्छी बात ये होगी कि यहाँ पर आपको फास्ट चार्जर बॉक्स में ही देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल की बात होने वाली है। अब यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं इसके एंड्रॉइड ओएस के बारे में। तो गाइस यहाँ पर ये आपको मिल जाएगा MIUI 11 के साथ में, जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल की बात होगी। और यहाँ पर दोस्तों आपको एंड्रॉइड पाई आपको देखने को मिलेगा आउट ऑफ द बॉक्स, जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल की बात होगी। अब यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं इसके टाइप सी पोर्ट के बारे में। तो जी हाँ गाइस, यहाँ पर आपको टाइप सी पोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों ये जो इन हैंड फील होगी Redmi Note 8 Pro की काफ़ी ज़्यादा कमाल की होने वाली है। और ये मतलब एकदम कमाल का फ़ोन निकल कर आता है। साथ ही साथ दोस्तों इसमें आपको IR ब्लास्टर आपको देखने को मिल जाएगा। अब सबसे बड़ी दोस्तों यहाँ पर बात है कि Redmi Note 8 Pro की प्राइसिंग क्या होगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको बता दें, यहाँ पर आपको Redmi Note 8 Pro की दोस्तों जो प्राइसिंग निकल कर आएगी वो यहाँ पर दोस्तों आपको 15,000 रुपीज़ के अंडर दोस्तों आपको ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। बात करते हैं इसके रैम वेरिएंट्स के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों आपको Redmi Note 8 Pro में मिल जाएगा 4GB रैम 64GB स्टोरेज, 6GB रैम 64GB स्टोरेज और 6GB रैम 128GB स्टोरेज। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको 8GB रैम 128GB स्टोरेज के भी आपको वेरिएंट आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल की बात होगी। और यहाँ पर दोस्तों जो Redmi Note 8 Pro की शुरुआती कीमत होने वाली है वो दोस्तों यहाँ पर होगी 15,000 रुपये, जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल की बात है। और यहाँ पर सब बात कर लेते हैं इसके लॉन्च डेट के बारे में। तो गाइस यहाँ पर आपको ऐसे बताया जा रहा है कि ये दोस्तों आपको देखने को मिल सकता है मई या फिर जून में दोस्तों आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल की बात होने वाली। और गाइस यहाँ पर आपको दोस्तों 48+5 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल ऐसा ट्रिपल रियर कैमरा, और यहाँ पर दोस्तों गोरिल्ला ग्लास 6 की प्रोटेक्शन के साथ में। और कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पर आपको जो बैटरी में दोस्तों 4000 mAh की बैटरी आपको देखने के लिए मिलेगी इसमें। और ये स्मार्टफोन में सब एकदम गजब का होने वाला है। अपग्रेडेड प्रोसेसर भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये स्मार्टफोन दोस्तों काफ़ी ज़्यादा कमाल का होने वाला है।